जो टुकड़ो में पलता है कुत्ता भी अपने घर में शेर होता है अपने मोहल्ले में शेर होता है की एक जो दंगा फसाद पार्टी के देखते और एक जायदा तृणमूल कांग्रेस दुर्नीतिमा दुर्नित वो लोग कोशिश करेंगे कि चुनाव हिंदू मुसलमान के ऊपर हो चुनाव मजहब के नाम पे हो चुनाव धर्म के नाम पे जात के नाम पे बंटवारा हो जाए लोग लो। कांग्रेस के भ्रष्टाचार की नीतियों की वजह से छब्बीस हजार लोगों की नौकरी चली गई है और यहाँ पे आप देख लीजिए आठ हजार स्कूल बंद चुनाव में जो बक्सा बदलने आएगा उसका नक्शा बदलकर रख दिया जाए हम कोशिश करेंगे कि चुनाव रोटी कपड़ा मकान पानी बिजली सड़क के मुद्दे पर हो साधारण इलेक्शन इलेक्शन अपना शिक्षा अपना छेले में शिक्षा जोनो ए इलेक्शन अपना उन्नति जोनो ए इलेक्शन दुर्नीति विरोध है ये इलेक्शन इस बार कोई मामूली इलेक्शन नहीं है अभी ये देश को बचाने का इलेक्शन है संविधान को बचाने का इलेक्शन है ए इलेक्शन बचानो जो नो इलेक्शन संविधान बचानो इलेक्शन तो एक होने फ्यूचर की आछे अभी क्या फ्यूचर क्या भविष्य हम लोग तैयार कर रहे हैं अपने नए पीढ़ी के लिए कि मानुष की चाहे एक तो दंगा फसाद पार्टी के देखते चाहे और एक जगह थे त्रिनमूल कांग्रेस दूर नीति पूरों शोमाए दूर नीति तो आमी ऐटा ही अनुरोध कोर्ची तो दूधो ही पर ही पार्टी के दूधो ही दौल के ये वो पराजित करते ही हो बे हम ये बोल रहे हैं कि एक जो तरफ भारतीय जनता पार्टी चाह रहे है कि हिंदू मुस्लिम उर्दू बिंगाली एक तो विभाजन होए समाजे और एक जगह त्रिनमूल कांग्रेस त्रिनमूल कांग्रेस दुर्निति जोनो चौबीस हजार मानुष चाकरी हारे थे न्यू दुर्नीतिक कारो और आपने नहीं 8,000 आठ हजार स्कूल बंद हो तृणमूल कांग्रेस के भ्रष्टाचार की नीतियों की वजह से छब्बीस हजार लोगों की नौकरी चली गई है और यहाँ पे आप देख लीजिए आठ हजार स्कूल बंद है आप यहाँ पे माध्यमिक जो बच्चे एग्जाम दे रहे हैं उनकी संख्या देखिए है वो संख्या कब होते चले जा रही है प्रत्येक बोशोर तो ए एक टू इम्पोर्टेंट डिसीजन आपना के नीते ही हो बे ए लड़ाई केवल बोल लड़ाई नॉय ए लड़ाई आपना छेलेर मेर जोनो ए लड़ाई आपना जोनो ए लड़ाई प्रत्येक संदेश खालीर माँ बोनेर जोनो तो ये लड़ाई सिर्फ मेरी लड़ाई नहीं है ये ये सब लड़ाई है भारतीय जनता पार्टी चाह रही है कि हम लोग संविधान को बदलें एक भाषा एक धर्म एक पॉलिसी अमी एटा होते पारो ना ये हम लोग अलाउ नहीं करेंगे कि यहाँ पे एक भाषा एक धर्म हो हम लोग हमी विरुद्ध कौर वो यही नीति जोनो तो ये लड़ाई आप देख लीजिए ये बहुत इंपॉर्टेंट लड़ाई है और ये लड़ाई को आम ही अपना के अबार अनुरोध कर ची जादवपुर आपने श्रीजौन के जोकझोक करून और आमा के आमी समर्थन करून दक्षिण कोलकाता मैं ये कह रही हूं कि यहाँ पे जादवपुर को आप लोग इंश्योर करिए और एक उदाहरण दिखा दीजिए कि दक्षिण कोलकाता यहाँ पे भ्रष्टाचार और दंगा फसाद पार्टी को हराएगा और आप यहां पे जादवपुर में दिखा दीजिए कि आमी भ्रष्टाचार दुर्नीति पार्टी के चायना दंगा फसार पार्टी के चाहे ना आमी जाए आमी दूटो पार्टी के विरोध बो, और आप ये बता दीजिए कि दोनों पार्टी के खिलाफ हम लोग आवाज उठाएंगे और आमी अपना के रिक्वेस्ट कर समर्थन करते चाह थैंक यू थैंक यू अनेक अनेक धन्यवाद इनकला जिंदाबाद आप प्लीज सबको बता देगा इधर से जादवपुर से श्रीजन को आप जिताए कोलकाता दक्षिण से अपनार बेटी मे में बन के अपने जो जो करवाद मेरा लड़े खुटी जोड़े एक जरा बोल माइक लगाते ना झंडा लगाते देवो ना से टुकड़ो मस्तान देर के बोली जो टुकड़ो में पलता है कुत्ता भी अपने शेर होता है अपने मोहल्ले में शेर होता है এস চুনা যে বক্সা বদলনে আয়গাউসা নকশা বদল করে রাখিয়া যায় রাজ্যের পুলিশ ছাড়া পুলিশ ছাড়া কোন গুন্ডামি মস্তানি চলে না রামনবীর দিনে আমরা দেখেছি গতবারে রিসরায় শিবপুরে মমতা বললেন না পুলিশ একটু এক ঘন্টা দাঙ্গা করতে দিয়েছিল এবারে অধিত চৌধুরী এলাকায় মুর্শিদাবাদে আমি যেখানে লড়ছিলাম মুর্শিদাবাদ তার পাশে বহরমপুরে বেলডাঙ্গায় রামনবীর দিনে বিজেপি তৃণমূল আর এস এস মিলে দাঙ্গা লাগানোর চেষ্টা করলো কিন্তু দাঙ্গা হলো না কারণ বাংলার মানুষ হিন্দুর বিরুদ্ধে মুসলমান মুসলমানের বিরুদ্ধে হিন্দু লড়তে চাইছে না হিন্দু মুসলমান মিলে চোর চোরটাদের বিরুদ্ধে লড়তে চাইছে আর এটাই হচ্ছে সাফল্য প্রতিদিন রোজানা ম্যালা হে চলা থা জানি মে মঞ্জিল মগর লোক সাথ আতে গেয়ে কার বার্তা গে প্রতিদিন মানুষ সামিল হচ্ছেন তাদেরকে স্বাগত জানাচ্ছি আজকেও উত্তর কলকাতায় মধ্য কলকাতায় হাজারো তৃণমূলের কর্মী তারা সব কংগ্রেসে যোগদান করছে ইন্ডিয়া ব্লকে যোগদান করছে আমরা দুহাত বাড়ায় আবেদন করছি আপনাদের কাছে শুধু সাইরা সাহলিমকে ভোটে জেতানোর জন্য না শুধু সৃজন ভোটে জোতে জন্য না আমাদের যে সেকুলার ডেমোক্রেটিক রিপাবলিক আছে তাকে আমাদের রক্ষা করতে হবে আমাদের দেশের যে দশা সেই দশাকে পাল্টাতে হবে মানুষের যে দুর্দশা তার থেকে মুক্তি চায় এই দশা পাল্টাতে হলে দুর্দশা দূর করতে হলে দিশা পাল্টাতে হবে আর দিশার জন্য ইন্ডিয়া ব্লক নতুন বিকল্প নীতি নিয়ে রুটি রুজির কথা বলছে হকের কথা বলছে গণতন্ত্রের কথা বলছে ঐক্যের কথা বলছে সম্প্রীতির কথা বলছে তৃণমূলের কাছে ভাইপো আর ভাইপো বউকে বাঁচানো ছাড়া অন্য কোনো কর্মসূচি নেই আর এজন্য দাঁড়িয়ে আপনাদের কাছে আবেদন করছি এখানে দাঁড়িয়ে দক্ষিণ কলকাতায় দীর্ঘদিন প্রায় পঁয়ত্রিশ বছর বামপন্থীরা জয়ী হয়নি আর যাদেরকে পাঠানো হয়েছে তারা কখনো দক্ষিণ কলকাতার কথা বলেনি পার্লামেন্টে কথাই বলেনি সায়রা কামিয়াব আর অর্কুচ লোক উকারকে উর্দুবাসী বাংলা ভাসী বিজেপি আর আর এস এস আর তৃণমূল দেখবেন একসঙ্গে এসব ঝগড়া লাগানোর চেষ্টা করছে আরে ও আপকে দিল কি আওয়াজ সমঝে आपकी परेशानी को महसूस करेंगी और उसके बाद पार्लियामेंट में जब औधीराज सेम जो लड़ाई करबे को नौजवान स्टूडेंट लीडर है जहां से मैं पढ़ा हूं वहां से वो भी पढ़ा है जो पढ़ाई मैं पढ़ा हूं वो पढ़ाई वो भी पढ़ा है जो रास्ते में मैं चलता हूं उस रास्ते में वो भी चलता है जो मंजिल की तरफ हमारा यात्रा है उस मंजिल की तरफ उसका भी यात्रा है आपसे अपील है हसिया तारा में दोनों ही चार नंबर में है ठीक है बटन चार नंबर है आईपीएल होता, होता, तो होता है ना क्रिकेट होता है ना तो बाउंड्री मारना पड़ता है चार ठीक है पूरा चौका मारना है और बाउंड्री के बाहर बीजेपी और तृणमूल को भेजना है, इन के लिए तरस रहा है जिस तरीके से भ्रष्टाचार किया है महंगाई हुई है बेरोजगारी हुई है আমরা সবাই মিলে চাই বিজেপি হারুক সেলিমদা বললেন বিজেপি হেরে যে বিকল্প সরকার হবে পাল্টা সরকার হবে পাল্টা সরকার বিফলে চলে যাবে যদি পাল্টা সরকারের পাল্টা নীতি না থাকে তাহলে নতুন নীতি বানাতে হবে মমতা ব্যানার্জি নতুন নীতি বানানোর গল্পে থাকবেন না বলে দিয়েছেন আমি বিজেপিকে মেসেজ পাঠিয়ে দিয়েছেন আমি ইন্ডিয়া জোটে থাকব না কালকে পরশু বলেছেন আমি বাইরে থেকে থাকবো ম্যানেজ করছেন কিন্তু লোকে বুঝতে পারছে তাহলে আমরা বামপন্থীরা পার্লামেন্টে আমাদের শক্তি বাড়ান আমরা ওই বিকল্প সরকারের যে বিকল্প নীতি সেই নীতি প্রণয়ন করার প্রশ্নে গুরুত্বপূর্ণ ভূমিকা পালন করব আপনাদের প্রত্যেকের আশীর্বাদ সমর্থন ভালোবাসা চাই রুজি রুটির কথা আর বারো তেরো দিন আছে ও লোক কোশিশ করেন के चुनाव हिंदू मुसलमान के ऊपर हो चुनाव मजहब के नाम पे हो चुनाव धर्म के नाम पे, जात के नाम पे बंटवारा हो जाए लोग हम कोशिश करेंगे कि चुनाव रोटी कपड़ा मकान पानी बिजली सड़क के मुद्दे पर हो अपना सकल के एकटुकु केवल बोलार जे रुजी रुटिर कथार बिरे अथा जे इसे बोलबे सुनबें ना बोलते देवेंो ना এবং আমরা রুজি রুটির লড়াইটাকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়ার জন্য লাল ঝান্ডা ওড়াবো গোটা দক্ষিণ কলকাতা এবং যাদবপুর জুড়ে এই ভোটের পরে গোটা রাজ্যের রাজনৈতিক ম্যাপ পাল্টে যাবে সেই রাজনৈতিক ম্যাপ পাল্টানোয় যাদবপুর আর দক্ষিণ কলকাতার মানুষকে গুরুত্বপূর্ণ ভূমিকা পালন করতে হবে আপনাদের সকলের আশীর্বাদ দেওয়া সমর্থন চেয়ে আমার কথা শেষ করছি ভালো থাকবেন